साथियों, हमारे घर में जो सीलिंग फैन लगे होते हैं वो काफ़ी पुराने होने के बाद उनमें तरह तरह की आवाज़ें आने लगती हैं। कई बार तो ये आवाज़ मेटल के घिसने जैसी होती है जिसमें आपको चरचर की आवाज़ सुनाई देती है। और कई बार ये आवाज़ हमारे सीलिंग फैन के अंदर कुछ टकराने की जैसी होती है जिसमें खटखट की आवाज़ आने लगती है। तो जब भी हमारा सीलिंग फैन आवाज़ करने लगता है तो हम उसको खोलकर मैकेनिक के पास ले जाते हैं रिपेयरिंग करवाने के लिए। दुकान पर मैकेनिक हमारे फैन को खोल के चेक करता है। अगर फैन के बेरिंग का ग्रीस सूख जाता है तो मैकेनिक बेरिंग को साफ करके उसमें नया ग्रीस डाल देता है। अगर फैन के बेरिंग में प्ले हो जाती है तो मैकेनिक उसमें दोनों बेरिंग चेंज कर देता है और ग्रीसिंग कर देता है। तो इस तरह से हमारा फैन फिर से नए फैन की तरह बिना आवाज़ किए चलने लगता है। लेकिन कई बार कुछ फैन में ऐसी कंडीशन भी होती है कि उसके दोनों बेरिंग नए बदलने के बाद में भी फैन आवाज़ करते हुए चलता है। तो ऐसी प्रॉब्लम क्यों आती है और किस वजह से आती है और उसको कैसे ठीक किया जाता है, इस वीडियो में मैं प्रैक्टिकली करके बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो का एंड तक पूरा देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे एक फ़ैन दिखाने वाला हूँ जिसके अंदर में कुछ मेटल के घिसने जैसी आवाज़ आ रही है। तो यहाँ पर इस फ़ैन में जो मेटल के घिसने जैसी चरचर की आवाज़ आ रही थी, इसके दोनों बेरिंग बदलने के बाद में भी ये आवाज़ कंटिन्यू आ रही है। तो चलिए वीडियो में देखते हैं कि इस तरह से फ़ैन आवाज़ करता है तो उसको कैसे ठीक करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने फ़ैन को खोल लिया है और इसके ऊपर और नीचे के जो कैप लगे होते हैं उनमें दोनों में 2 बेरिंग लगे हैं। और जब मैंने इन दोनों बेरिंग को चेक किया तो इन दोनों बेरिंग में कोई भी प्ले नज़र नहीं आ रही है। लेकिन हमारा फ़ैन है वो कंटिन्यू चरचर की आवाज़ करते हुए चल रहा था। तो इस फ़ैन में जो प्रॉब्लम थी वो इसके बेरिंग में नहीं है, एक्चुअल में इसकी शाफ्ट में प्रॉब्लम है। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे फ़ैन की शाफ्ट में ऊपर वाला बेरिंग जिस जगह पे फिटिंग होता है उस जगह पे शाफ्ट हल्की हल्की घिसी हुई नज़र आ रही है। और शाफ्ट के घिसने की वजह से हमारे फ़ैन का स्टेटर और रोटर फ़ैन को चलाते समय अंदर से टकराने लगता है, जिसकी वजह से हमारे फ़ैन में चरचर की आवाज़ आने लगती है। जब हम अकेले बेरिंग को चेक कर रहे थे तो उसमें बिल्कुल भी प्ले नज़र नहीं आ रही थी। और फैन की ऊपर वाली कैप को जब इस शाफ्ट में डालकर चेक कर रहे हैं तो उस समय हमें बेरिंग में बहुत ज़्यादा प्ले नज़र आ रही है। तो दोस्तों, आप यहाँ पर जो प्ले देख रहे हो वो एक्चुअल में बेरिंग की प्ले नहीं है, वो हमारे फैन की शाफ्ट के घिसने की वजह से प्ले नज़र आ रही है। तो दोस्तों, फैन की बेरिंग शाफ्ट घिस जाए तो उस वक्त हमें क्या करना चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में हमारे पास फैन को ठीक करने के 2 तरीके होते हैं। पहला तरीका तो ये है कि हमें फैन की शाफ्ट को चेंज करना होगा। तो दोस्तों, फैन की शाफ्ट चेंज करने के लिए हमें प्रेस मशीन की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि पुराने फैन में जब भी हम शाफ्ट को ठोक कर निकालते हैं तो उसके इंसुलेशन पेपर टूटने लगते हैं, जिसकी वजह से हमारा फैन है वो बॉडी अर्थ करने लगता है। तो जब भी आप ऐसी प्रॉब्लम फेस करें तो उस वक्त आप प्रेस मशीन से इस शाफ्ट को निकलवा कर दूसरी नई शाफ्ट चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों, ये था पहला तरीका। अगर आपने नए बेरिंग बदल दिए फिर भी आवाज़ आ रही है तो आप उसकी शाफ्ट को भी चेंज करके उसकी आवाज़ को दूर कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा तरीका, जिसमें आप शाफ्ट को बिना चेंज किए भी फैन में आ रही आवाज़ को जुगाड़ से ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों, आपको पता ही है कि हमें जुगाड़ की ज़रूरत कब पड़ती है, जब हमें मार्केट में सेम साइज़ की शाफ्ट नहीं मिलती है। तो ऐसी कंडीशन में हम जुगाड़ करके फैन में आ रही आवाज़ को ठीक करते हैं। तो दोस्तों, फैन को आप जुगाड़ से भी 2 तरीके से ठीक कर सकते हो। पहला तरीका तो ये है कि आप इस स्टेटर को लेथ मशीन पे ले जाइए। लेथ मशीन पर ले जाकर सबसे पहले तो इस शाफ्ट को प्रेस मशीन से निकलवाइए। जब स्टेटर से शाफ्ट निकल जाए तो इसको वेल्डिंग करके फिर से रिटर्न किया जाता है बेरिंग की साइज़ के हिसाब से, और इसकी आवाज़ है वो दूर हो जाएगी। दोस्तों, अब बच गया जुगाड़ का दूसरा तरीका, जिसमें हम बेरिंग सीट वाली जगह पर शाफ्ट को सेंटर पंच मारकर फुला देंगे। और सेंटर पंच मारने से शाफ्ट जब खुल जाएगी तो बेरिंग और सीट में जो प्ले थी वो बिल्कुल भी नहीं रहेगी। और इस तरह से आप जुगाड़ से भी इसको ठीक कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं इस शाफ्ट को सेंटर पंच मार के फुला लेता हूँ, उसके बाद में हम बेरिंग सीट को चेक करेंगे। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने 10-12 जगह पर सेंटर पंच मार दिया है, जिसकी वजह से बेरिंग वाली जगह पर शाफ्ट फूल गई है। और जब हम इस शाफ्ट में बेरिंग को फिक्स करेंगे तो जो पहले प्ले नज़र आ रही थी वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो दोस्तों, इसी तरह मैंने दोनों बेरिंग वाली जगह पर सेंटर पंच मारकर इस शाफ्ट को फुला दिया है। तो दोस्तों, अब मैं फैन को फिटिंग कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको चला के दिखाने वाला हूँ।
दोस्तों हमारा फ़ैन फिटिंग हो चुका है। अब हम इसके कनेक्शन करेंगे। अगर आपको सीलिंग फ़ैन के कनेक्शन के बारे में नहीं पता है तो इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो डाल रखा है। उस वीडियो में मैंने 3 वायर और 4 वायर वाले सीलिंग फ़ैन के बारे में डिटेल से थ्योरिकली और प्रैक्टिकली बता रखा है। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को भी जाके देख सकते हो। अब हम इस फ़ैन के कनेक्शन करेंगे और इसको सप्लाई दे के चेक करेंगे। यहाँ पर मैंने फ़ैन का कैपेसिटर लगा लिया है और इसके न्यूट्रल और फेस की सप्लाई जोड़ दी है। अब हम इसको चालू करके चेक करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो इस फ़ैन में जो पहले चरचर की आवाज़ आ रही थी वो बिल्कुल बंद हो गई है। अगर आपके फ़ैन में बेरिंग डालने के बाद भी आवाज़ आ रही है तो आप भी उसको इसी तरीके से ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।